Very good evening, everyone. My name is Shubham Singhania and I'm your mentor for UGC NET Paper 1, Paper 2, Commerce and Management. So, जैसे कि मैं आपको बहुत दिनों से कह रहा था that we'll be beginning with the current affairs session. So, in this session, I'm going to take up some important concepts, some important questions relating to current affairs, which are very important for your upcoming UGC NET exam. So, जैसे कि आपके May 2021 के exam होने वाले हैं, so January से लेके April तक के current affairs are very important. And the topics for which these are important are ICT, People and Environment and Higher Education. तो आज मैं कुछ इससे related important 5 questions, 5 current affairs लेने वाला हूँ, जहाँ पे question answers के form में उन topics को भी समझेंगे that what all are these current affairs. So मैं आपसे यही request करूँगा that please make a note of the same. Also please do not spend a lot of time on reading newspaper because बहुत ज़्यादा questions नहीं आते, maximum 2 से 3 questions आते हैं, so it is not worthy कि आप बहुत ज़्यादा time लगाएं. I will be covering all the important current affairs from your January till your April month. So let's begin with the session. I hope कि आप सबने हमें join कर लिया होगा. Wonderful. So let us begin with the session. If you're coming here for the very first time, आज आप पहली बार हमारे channel पे आ रहे हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा सो दैट यू गेट ऑल नेसेसरी अपडेट्स. वी कंडक्ट आवर सेशंस रेगुलरली फ्रॉम मंडे टिल सैटरडे, वेयर 3 days सावेरी मैम कंडक्ट्स क्लासेस, दैट इज मंडे, वेंसडे, फ्राइडे फॉर योर पेपर टू इकोनॉमिक्स, एंड ट्यूजडे, थर्सडे एंड सैटरडे आई विल बी टेकिंग योर लाइव सेशंस फॉर पेपर 1, पेपर 2, कॉमर्स एंड मैनेजमेंट. सो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, यू विल बी गेटिंग ऑल अपडेट्स. सो नाउ लेट अस बिगिन विद द फर्स्ट क्वेश्चन. पहला क्वेश्चन देखते हैं, विच इंडियन स्टेट हैज अनाउंस्ड टू एस्टैब्लिश India's first digital university, which will be focused on postgraduate courses. Now, this question is very important for your topic of higher education. Higher education में इस तरीके के ही questions पूछे जाते हैं कि कौन सी university establish हुई, कौन से important institutions के बीच में memorandum of understanding हुई, NIRF, QS ranking, World University ranking, इस तरीके के important questions आते रहते हैं. I have already covered the topic of QS ranking, which is being uploaded on our channel. आप वहां से देख सकते हैं जाके. And today we are going to discuss some important current affairs related to higher education, ICT and people and environment. So this is the question. आपको बताना है कौन से state में India's first digital university establish की जाने वाली. Is it Karnataka? Is it Uttar Pradesh? Is it Kerala? Or is it Madhya Pradesh? तो ये 4 important states हमें दिए हुए हैं. अगर आपको लगता है कि आपको आंसर पता है तो जल्दी से मुझे कमेंट करके चैट बॉक्स में आंसर बता दीजिए. Until the time you guys are telling me the answer, let's go ahead and have a look at some important detail. Because हो सकता है कि exactly question ये ना पूछा जाए, थोड़ा सा घुमा के पूछ लिया जाए. So let us read, let us get to know about some important information regarding this digital university. So Kerala, so we get the answer here itself. Kerala has announced to establish India's first digital university, which will be known as Kerala University of Digital Sciences, Innovation and Technology. अक्का डिजिटल यूनिवर्सिटी कहा जाएगा इसे केरला की, इन टेक्नो सिटी. तो ये देखिए प्लेस भी हमें प्रोवाइडेड है, टेक्नो सिटी में ये एस्टैब्लिश की जाएगी, मंगलपुरम नियर तिरुवनंतपुरम. सो वी नो दैट तिरुवनंतपुरम केरला में ये यूनिवर्सिटी एस्टैब्लिश की जाएगी. सो दिस इज एन इंपॉर्टेंट पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन, तो प्लीज ये भी याद कर लीजिए बिकॉज हो सकता है कि आपसे स्टेट के साथ साथ एग्जैक्ट सिटी भी एग्जाम में पूछ ली जाए. दिस यूनिवर्सिटी एस्टैब्लिश बाय अपग्रेडिंग. Now this is again an important piece of information जो हमें पता चल रही है कि ये एक newly established university नहीं है, rather एक already existing university, that is Indian Institute of Information and Technology and Management Kerala, IIITM Kerala जो है, इस university को upgrade किया जा रहा है from being a traditional university to India's first digital university. So very important piece of information. हो सकता है आपसे ये पूछ लिया जाए कि किस यूनिवर्सिटी को अपग्रेड करके हम डिजिटल यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट कर रहे हैं. द यूनिवर्सिटी विल फोकस अपॉन पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज, दैट इज मास्टर्स कोर्सेज, एंड केरलास गवर्नर, दैट इज मिस्टर आरिफ मोहम्मद खान, इज गोइंग टू बी द चांसलर ऑफ द यूनिवर्सिटी. वेरी इंपॉर्टेंट. तो हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए दैट हु इज गोइंग टू बी द चांसलर ऑफ इंडियाज फर्स्ट डिजिटल यूनिवर्सिटी. सो ऑल ऑफ दीज इंफॉर्मेशन आर वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज मेक अ नोट ऑफ द सेम. इन चीजों को नोट डाउन करते रहिएगा बिकॉज हमें लगता है दैट वी विल बी एबल टू रिकॉल इट, बट जब तक हमारे एग्जाम्स आएंगे मई तक, हो सकता है आप ये सारी इंफॉर्मेशन भूल जाएं. सो प्लीज मेक अ नोट ऑफ द सेम. नाउ लेट अस गो बैक एंड सी व्हाट आर द आंसर्स कमिंग अप. ओके वंडरफुल, आई कुड सी अ लॉट ऑफ आंसर्स कमिंग फॉर केरला. काफी सारे स्टूडेंट्स केरला कह रहे हैं, दैट मीन्स यू गाइज आर रीडिंग द आंसर एंड द आंसर इज करेक्ट. आंसर इज सी, केरला IIITM यूनिवर्सिटी को अपग्रेड करके फर्स्ट
डिजिटल यूनिवर्सिटी ऑफ इंडिया में क्रिएट किया जा रहा है या फिर बनाया जा रहा है. सो आई होप दिस क्वेश्चन इज वेल क्लियर. लेट्स मूव टू द सेकेंड क्वेश्चन. सेकेंड क्वेश्चन पे चलते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग मेंशन इंस्टीट्यूट्स, अगेन एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑन इंस्टीट्यूट्स, दैट मीन्स अगेन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर हायर एजुकेशन टॉपिक, हैव साइंड अ MOU, दैट इज मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, विच इज नथिंग बट अ काइंड ऑफ एन अग्रीमेंट, एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट होता है जो कोई भी दो एंटिटीज आपस में अग्री करती हैं. दे साइन एन अग्रीमेंट सो दैट इट इज फॉर द म्यूचुअल बेनिफिट ऑफ बोथ दिस एंटिटीज, दोनों एंटिटीज को ही फायदा होता है, विथ मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज टू स्टैब्लिश द मिनिस्ट्रीज प्रोफेशनल चेयर फॉर 10 years. सो बेसिकली एक प्रोफेशनल चेयर क्रिएट किया जा रहा है बाय मेकिंग एन कोलैबोरेशन, बाय गोइंग फॉर एन MOU, ताकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे, स्ट्रैटेजिक अलायंसेस पे, स्ट्रैटेजिक एडवाइजरी रोल पे ज्यादा ध्यान दिया जा सके, एंड वी कैन मेक इनोवेटिव इंप्रूवमेंट्स इन इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ रोड एंड ट्रांसपोर्ट. तो इस ऑब्जेक्टिव से ये MOU साइन किया गया है. तो आपको ये बताना है कि किस इंस्टीट्यूट के साथ साइन किया गया है ये MOU. दिस इज आवर क्वेश्चन. इज इट IIT दिल्ली, इज इट IIT बॉम्बे, इज इट IIT कानपुर, और इज इट IIT BHU. सो चारों ही बहुत ही कोवेटेड इंस्टीट्यूट हैं, बिकॉज IITs हैं तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में तो फेमस होंगे ही. सो लेट मी सी व्हाट आर द आंसर्स कमिंग अप नाउ. टिल द टाइम यू गाइज आर गिविंग द आंसर्स, जब तक आप मुझे आंसर दे रहे हैं, लेट अस क्विकली रीड अबाउट दिस इंफॉर्मेशन बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो IIT बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, वी हैव गॉट आर आंसर. IIT BHU एंड मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज has signed an MOU to establish the ministry's professional chair for 10 years. So years भी पूछा जा सकता है, and ये भी पूछा जा सकता है कि किस purpose के लिए ये MOU sign किया गया है. So let us go through the purpose as well. It will strengthen R&D activities, that is research and development activities. मैंने अभी आपको बताया था, that is one major objective, and act as a center for excellence in transport engineering. मतलब जितनी भी improvement की जा सकती है roadways में, road and transport में, वहाँ पे improvement की जा सके. कैसे होगी कि जब आप कोलैबोरेशन करेंगे IIT BHU से, तो वहाँ रिसर्च कंडक्ट की जाएगी, चाहे वो डिजाइन पे कंडक्ट की जाए, चाहे वो मशीन्स पे कंडक्ट की जाए, एंड उसके बेसिस पे वी आर गोइंग टू मेक इम्प्रूवमेंट्स इन आवर ट्रांसपोर्ट सिस्टम. सेकंड एक और ऑब्जेक्टिव है इसका, इट विल ऑल्सो एक्ट एज अ स्ट्रैटेजिक एडवाइजर टू द मिनिस्ट्री इन न्यू एरियाज रेलेवेंट टू रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे. तो एक स्ट्रैटेजिक एडवाइजर का भी काम करेगा ये जो प्रोफेशनल चेयर होगा थ्रू दिस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ताकि वो सजेशंस दे सके इंप्रूवमेंट्स में इन द ट्रांसपोर्ट सिस्टम ऑफ इंडिया. सो दीज आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस न्यूज. प्लीज इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा. सो नाउ लेट अस गो बैक एंड सी व्हाट आर द आंसर्स कमिंग अप. हमारे पास क्या आंसर्स आ रहे हैं. ओके, अ लॉट ऑफ आंसर्स आर कमिंग फॉर IIT दिल्ली, विच इज वेरी ऑब्वियस बिकॉज IIT दिल्ली इज वन ऑफ द प्रीमियर इंस्टीट्यूट्स फॉर कंडक्टिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट. So these are the four options: IIT Delhi, IIT Bombay, IIT Kanpur, IIT BHU, and we have just read that IIT BHU is the correct answer. So ye hamara correct answer ho jayega. Please make a note of the same. I hope this question is clear. Let's move to the third question. Teesra question dekhte hain. Another important question: Investor Education and Protection Fund. Now all those who belong to commerce and management subject would know that what is this all about. Ye isliye banaya jata hai fund, ताकि आप इन्वेस्टर को अवेयर कर सके स्टॉक मार्केट के बारे में, रेगुलेशंस के बारे में, एंड ऑल अदर एस्पेक्ट्स. हैज गॉन इनटू MOU, हैज साइंड एन MOU विद व्हिच यूनिवर्सिटी, किस यूनिवर्सिटी के साथ आपने साइन किया है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग फॉर टेलीकास्ट ऑफ इन्वेस्टर अवेयरनेस प्रोग्राम्स ऑन इट्स ज्ञान दर्शन चैनल. सो क्वेश्चन के अंदर बहुत ही बड़ा, बहुत ही इंपॉर्टेंट हिंट छुपा हुआ है कि आपको चैनल का नाम दे दिया गया है कि ज्ञान दर्शन चैनल के ऊपर कुछ प्रोग्राम्स दिखाए जाएंगे, कुछ ऐसी चीजें दिखाई जाएंगी विच विल हेल्प इन्वेस्टर बिकम अवेयर अबाउट द स्टॉक मार्केट एंड रेगुलेशंस. सो दिस इज द होल ऑब्जेक्टिव. तो आपको बताना है कि इन्वेस्टर एजुकेशन एंड प्रोटेक्शन फंड अथॉरिटी ने किस यूनिवर्सिटी के साथ कोलैबोरेशन की है. अगर आपने ठीक से पढ़ा होगा तो आपको पता चलेगा कि ज्ञान दर्शन चैनल किस यूनिवर्सिटी का चैनल है, किस यूनिवर्सिटी का टेलीविजन चैनल है इनफैक्ट, जहां वो प्रोग्राम्स ब्रॉडकास्ट करते रहते हैं. सो दीज आर द ऑप्शन. इज इट IIM अहमदाबाद, इज इट यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद, इज इट यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली और दिल्ली यूनिवर्सिटी, और इज इट IGNOU, दैट इज इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एंड आई एम वेरी ग्लैड कि काफी सारे लोग सही आंसर दे रहे हैं. दैट इज अ लॉट ऑफ आंसर्स आर कमिंग फॉर IGNOU, एंड लेट मी टेल यू IGNOU इज एब्सोल्युटली करेक्ट. तो दोबारा आपको थोड़ी जानकारी दे देता हूँ. ज्ञान दर्शन जो है वो टेलीविजन चैनल है IGNOU का, which is often used by IGNOU to
मेक अ लॉट ऑफ एजुकेशनल अवेयरनेस स्टूडेंट्स को हो या फिर अदर एंटिटीज को हो, अदर स्टेक होल्डर्स को हो, टेलीविजन चैनल का यूज किया जाता है उनको अवेयर करने के लिए. सो दैट इज अगेन गोइंग टू बी यूज फॉर इन्वेस्टर्स अवेयरनेस दिस टाइम. ऑल्सो एक और इनका चैनल है दैट इज नोन एज ज्ञान वाणी, जो इनका रेडियो चैनल है. सो कुछ ऐसे बैकवर्ड एरियाज जहां पे एग्रीकल्चर फार्मर्स को के पास टीवी नहीं है, दे कैन नॉट वॉच टीवी, बट पुराने जमाने में रेडियो हुआ करता था, तो ज्ञान वाणी की मदद से उनको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दी जाती थी रिगार्डिंग इनोवेशनल टेक्निक्स एंड इनोवेशन सीड्स अबाउट एग्रीकल्चर. सो बोथ दीज चैनल्स बिलोंग टू इग्नू. सो आई होप द आंसर इज क्लियर. द आंसर इज इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी. सो प्लीज मेक अ नोट ऑफ द सेम, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले, अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज उसे ज्वाइन कर लीजिए. इट इज गोइंग टू बी हाईली बेनिफिशियल फॉर यू. इस टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, तो आप वहां से जाके ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप को. एवरी डे फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे एट 9:30 AM एक क्विज कंडक्ट कराई जाती है, दैट इज फॉर बोथ पेपर 1 पेपर 2 कॉमर्स एंड मैनेजमेंट, ताकि आपको भी पता लगता रहे कि आपकी परफॉर्मेंस कैसे चल रही है, वेदर यू आर एबल टू सॉल्व द क्वेश्चंस और नॉट. ऑल्सो अगर आपके कुछ डाउट्स हैं, चाहे वो नेट से रिलेटेड हो, जॉब से रिलेटेड हो, पीएचडी से रिलेटेड हो, वो भी आप इस पे पूछ सकते हैं. सो प्लीज इस टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करिएगा, सो दैट यू कैन मेक गुड यूज ऑफ योर टाइम एज वेल एज मेक गुड प्रिपरेशन फॉर योर अपकमिंग मे 2021 एग्जाम. सो नाउ लेट अस मूव टू द फोर्थ क्वेश्चन. चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं. विच स्टेट विल बी होस्टिंग द सेकेंड एडिशन ऑफ खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021? इट इज अ वेरी renowned यूनिवर्सिटी गेम्स का कॉम्पिटिशन होता है, जहाँ पे काफी सारे कॉलेजेस से स्टूडेंट्स पार्ट लेते हैं इन वेरियस स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन. अंडर 25 ये एज दी हुई है, दैट अंडर 25 एज ग्रुप के अंदर ये कॉम्पिटिशन होने वाला है विथ द एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटी. सो अ वेरी इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी दैट इज एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटी, जहाँ पे यूनिवर्सिटीज रजिस्टर होती हैं. सो इसके कोलेबोरेशन में, इसके एसोसिएशन में ये खेलो कॉम्पिटिशन कराया जाने वाला है. तो आपको बताना है विच स्टेट विल बी होस्टिंग द सेम, कौन सा स्टेट ये गेम्स होस्ट करने वाला है. इज इट हरियाणा, इज इट उत्तर प्रदेश, इज इट कर्नाटका और इज इट बिहार? सो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. पास्ट ईयर्स में इस टाइप के काफी सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, सो प्लीज कीप मेकिंग नोट ऑफ दीज टॉपिक्स. ये टॉपिक्स प्लीज नोट डाउन कर लीजिएगा सो दैट यू डोंट फॉरगेट द सेम. सो इफ यू नो द आंसर जल्दी से कॉमेंट करके चैट बॉक्स में मुझे आंसर बता दीजिए. टिल द टाइम आई जस्ट गिव यू सम इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस करंट अफेयर एज वेल. सो ये हमारे पास कुछ कैटेगरीज दी हुई हैं, बिकॉज अलग अलग कैटेगरीज में भी हो सकता है सवाल पूछा जाए. सो फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स, ध्यान रखिएगा यहाँ पे फोर्थ लिखा हुआ है, क्वेश्चन में सेकेंड पूछा जा रहा है, एंड दिस इज यूथ गेम्स कॉम्पिटिशन के बारे में बात हो रही है. पहले इसको खेलो इंडिया स्कूल गेम्स कहा जाता था, बिकॉज स्कूल लेवल पे कंडक्ट किया जाता था. सो ये अंडर 17 कैटेगरीज में होता है, बिकॉज स्कूल स्टूडेंट्स अप्रॉक्सिमेटली इस एज ग्रुप के होते हैं. फॉर द ईयर 2021 पंचकुला हरियाणा, ये पंचकुला हरियाणा स्टेट है जो होस्ट करने वाला है द फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स. 2020 के बारे में बात करें, बिकॉज हो सकता है ये भी आपसे पूछ लिया जाए, तो गुवाहाटी एंड आसाम में कंडक्ट कराया गया था. सेकेंड खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के बारे में बात करें अंडर 25, बिकॉज दिस इज वॉट द क्वेश्चन इज आस्किंग अस, तो वो कर्नाटका होस्ट करने वाला है. कर्नाटका इज द स्टेट. कहाँ पे? बेंगलुरु में, जैन यूनिवर्सिटी एंड अदर वेन्यूज इन द स्टेट. तो आपको सिटी भी पता चल गई, आपको स्टेट भी पता चल गया, एंड आपको एक आधा यूनिवर्सिटी के बारे में पता चल गया कि एक जैन यूनिवर्सिटी है विच इज गोइंग टू होस्ट द सेम. 2020 के बारे में बात करें, सो भुवनेश्वर ओडिशा में ने होस्ट किया था, कंडक्ट कराया था. सो दैट इज अगेन एन इंपॉर्टेंट पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन, हो सकता है एक साल पुराना आपसे पूछ लिया जाए. एंड सेकेंड खेलो इंडिया विंटर गेम्स, सो प्लीज मेक अ नोट ऑफ द सेम, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा. अगर सेकेंड खेलो इंडिया विंटर गेम्स के बारे में बात करें, वो भी कंडक्ट कराए जाते हैं. सो कोई एज कैटेगरी नहीं है इसके अंदर. 2021 की अगर वेन्यू के बारे में बात करें, सो गुलमर्ग जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है, वहां पे एक्सपेक्टेड है कि वहां पे कंडक्ट कराया जाएगा, एंड जम्मू एंड कश्मीर इज गोइंग टू बी द स्टेट दैट इज गोइंग टू होस्ट द सेम. पिछले साल कहाँ कराया गया था? लेह एंड गुलमर्ग में कराया गया था. तो प्रॉब्ली उसी के बेसिस पे एक एंटिसिपेशन है, एक एक्सपेक्टेशन है कि 2021 में भी जम्मू एंड कश्मीर में ही कराया जाएगा. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन. आई होप कि आप सबने नोट कर लिया होगा इसे. प्लीज इसे नोट कर लीजिए बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूं ताकि आप स्क्रीनशॉट भी ले सकें. वंडरफुल, लेट्स मूव टू द लास्ट क्वेश्चन. उससे पहले जल्दी से इसका एक बार आंसर कंफर्म कर लेते हैं. सो नाउ वी नो द आंसर, सिंस इट इज एज ग्रुप इज गिवन एज टू बी 25 एंड सेकेंड एडिशन ऑफ खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के बारे में बात हो रही है.
द आंसर इज गोइंग टू बी कर्नाटका। अगर हमसे स्कूल लेवल पे पूछा जाता या फिर फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स पूछा जाता तो हमारा आंसर हरियाणा हो जाता। सो आई होप द डिफरेंस इज क्लियर। एंड अगर हमसे विंटर गेम्स के बारे में बात की जाती तो हमारा आंसर JNK या फिर जम्मू एंड कश्मीर हो जाता। सो प्लीज रीड द क्वेश्चन वेरी थॉरली एंड वेरी केयरफुली। आई होप दिस इज क्लियर। लेट्स मूव टू द लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं। इंडियाज फर्स्ट एम्प्यूट क्लिनिक। एम्प्यूट क्लिनिक होता है जहां पे एम्प्यूटेशन से रिलेटेड जिनके लिम्स खराब हो गए होते हैं चाहे किसी भी बॉडी पार्ट के, उनके ट्रीटमेंट के लिए ये क्लिनिक बनाए जाते हैं या फिर ये हॉस्पिटल्स बनाए जाते हैं एंड वहां पे उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट और इलाज प्रोवाइड किया जाता है। सो इंडिया का फर्स्ट एम्प्यूट क्लिनिक स्टैब्लिश किया जाने वाला है तो आपको बताना है विल बी स्टैब्लिश्ड एट विच सिटी, किस सिटी में उसकी स्टैब्लिशमेंट होने वाली है ये आपको बताना है। ऑब्जेक्टिव क्या है? टू इम्प्रूव द केयर ऑफ एम्प्यूट पेशेंट। ऑब्वियसली बिकॉज एम्प्यूट क्लिनिक है तो मेजरली एम्प्यूट पेशेंट्स के बारे में डिस्कशन करेगा, उनको सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। वाइड रेंज ऑफ सर्विसेज अंडर वन रूफ एंड विद सिग्निफिकेंट कोऑर्डिनेशन, मतलब कि एक ही रूफ के अंदर उनको मल्टीपल सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी, कितनी भी कॉम्प्लेक्स हो, कितनी भी डेंजरस एलिमेंट्स हो, उनकी कॉम्प्लेक्सिटीज हो। कई बार आपने देखा होगा एक्सीडेंट्स हो जाते हैं लोगों को जिसकी वजह से एम्प्यूटेशन करना पड़ता है, तो वो सारी सर्विसेज यहाँ पे इस इंस्टीट्यूट इस हॉस्पिटल के अंदर प्रोवाइड की जाने वाली है। सो दीज आर आवर ऑप्शन। इज इट गोइंग टू बी एस्टैब्लिश्ड इन दिल्ली, बैंगलोर, चंडीगढ़ और गुड़गांव। तो चारों ही सिटीज काफी रिनाउंड सिटीज हैं इन टर्म्स ऑफ प्रोवाइडिंग मेडिकल फैसिलिटीज एंड हॉस्पिटल फैसिलिटीज। अगर आपको आंसर पता है तो प्लीज मुझे जल्दी से कमेंट करके आंसर बताइए। टिल द टाइम यू ऑल आर गिविंग द आंसर्स, लेट अस क्विकली रीड अ लिटिल बिट अबाउट दिस इंफॉर्मेशन। सो इंडियाज फर्स्ट एम्प्यूट क्लिनिक हैज बीन लॉन्च्ड बाय द पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल एजुकेशन एंड रिसर्च, दैट इज PGIMER चंडीगढ़। सो यहाँ पे फर्स्ट एम्प्यूट क्लिनिक स्टैब्लिश किया गया है। प्लीज मेक अ नोट ऑफ द सेम। इंस्टीट्यूट का नाम भी याद कर लीजिएगा एंड सिटी भी याद कर लीजिएगा, द सिटी इज चंडीगढ़। दिस वॉज इन्फॉर्म बाय इंस्टीट्यूट डायरेक्टर जगत राम इस इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर है जिन्होंने ये इन्फॉर्मेशन दी थी। एंड इट इज मेंट टू प्रोवाइड मल्टीपल केयर सर्विसेज टू द एम्प्यूट पेशेंट्स। सो दिस इज द इन्फॉर्मेशन। आई होप यू आर वेल अवेयर अबाउट दिस। अब आपको पता चल गया इसके बारे में। लेट मी सी व्हाट आर द आंसर्स कमिंग अप। ओके, अ लॉट ऑफ आंसर्स आर कमिंग फॉर दिल्ली प्रोबेबली बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट्स दिल्ली से हैं एंड बिकॉज दिल्ली हैज अ लॉट ऑफ गुड हॉस्पिटल्स। बट नाउ वी नो दैट द आंसर इज थर्ड, दैट इज चंडीगढ़। सो चंडीगढ़ में ये एम्प्यूट क्लिनिक स्टैब्लिश किया जा रहा है। सो आई होप दैट आपको सेशन पसंद आया, आपको कुछ नया सीखने मिला होगा। वील बी रेगुलरली कंडक्टिंग सच सेशन बिकॉज द करंट अफेयर्स आर ऑल्सो ऑफ इम्पॉर्टेंस इन द UGC नेट एग्जाम। एटलीस्ट 2 से 3 क्वेश्चन तो आते ही हैं एंड आई एज अ फैकल्टी डू नॉट वॉन्ट कि आप अननेसेसरी न्यूज़पेपर में टाइम वेस्ट करें। सो आई विल बी कवरिंग ऑल ऑफ दीज इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स मोस्ट प्रोबेबली ऑन दीज सैटरडे सेशन, ताकि हम सैटरडे सेशन को यूटिलाइज कर सकें फॉर गोइंग थ्रू ऑल ऑफ दीज करंट अफेयर्स। एंड जनवरी से लेकर अप्रैल तक के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हम कवर करेंगे। सो दैट वॉज ऑल फॉर टूडे। अगर आपको लगता है आपने कुछ भी नया सीखा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। इसके बाद भी अगर आपके दिमाग में कोई डाउट है तो प्लीज आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं एंड आई विल बी रिप्लाइंग टू ऑल योर क्वेरीज। थैंक यू, टेक वेरी गुड केयर ऑफ योरसेल्फ एंड बाय बाय।